दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों आज मैं फिर से लेकर आ गया हूँ एक नया प्रोडक्ट जिसका नाम है इंजन ऑयल। मिंडा कंपनी का मोबिल है, ठीक है। इसको मोबिल भी बोलते हैं, इंजन ऑयल भी बोलते हैं। और ये नीले नीले कलर का डब्बा जो दिख रहा है आपके सामने, ये 900 ml का है। देखिए नीचे से लेकर ऊपर तक पूरा लास्ट तक पूरा दिया गया है, कहाँ तक 800 ml है, कहाँ तक 700 है, कहाँ तक 600, कहाँ तक 100 है। 900 ml का डब्बा। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये 405 रुपये में आपको मिल जाएगा 900 ml का। मिंडा कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी होता है और बहुत अच्छा माना जाता है, काफ़ी नामी गिरामी कंपनी है। सो दोस्तों इसके विषय में मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं जानता हूँ, लेकिन इस वीडियो में आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग इस ऑयल को अगर यूज किए हैं, मतलब जो लोग हमारे वीडियो को देख रहे हैं, जो लोग इस ऑयल को यूज किए हैं, प्लीज़ वो लोग एक बार ज़रूर बताएं कि ये ऑयल कैसा है। अंदर मैं आप लोगों को कमेंट सुनना चाहता हूं कि कमेंट में आप लोग ज़रूर बताएं कि ये ऑयल कैसा है, मैं भी थोड़ा सा जान सकूं। हालांकि मेरे हिसाब से तो ये ठीक है। मिंडा ऑयल्स इंडियंस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है, ठीक है। तो ये ऑयल आपको 400 रुपये में, बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। महंगा का मतलब ये है कि भाई क्वालिटी के हिसाब से होता है। BS6 का देख सकते हैं, वहाँ पे लिखा हुआ BS6 में यूज कर सकते हैं इस ऑयल को, ठीक है दोस्तों। और बता दूं कि मार्केट में बहुत सारे ऑयल्स आपको इंजन ऑयल्स बिक रहे हैं, बट सबका अलग अलग क्वालिटी होता है और इसीलिए सबका अलग अलग प्राइस होता है। इसका देखिए ढक्कन लॉक भी अलग है। बहुत से लोगों का ढक्कन जो होता है लॉक होता है वो साधारण तरीके से होता है इसका, लेकिन साधारण तरीके से नहीं है, अच्छे से लॉक किया गया है मशीन द्वारा, ताकि इसको खोलने में एक बार थोड़ा सा मेहनत लगे, ठीक है। तो ये पहचान है मिंडा कंपनी के ऑयल्स का, आप लोग देख लीजिए। और जो लोग यूज़ किए हैं वो भी कमेंट बताएं, जो लोगों ने नहीं यूज़ किए हैं वो भी हमारे वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब